हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब लोग। फ्रेंड्स, मैं पहले आप लोगों से माफ़ी मांग लेना चाहूँगा क्योंकि बहुत दिनों से इस चैनल पे कोई वीडियो नहीं आ रहा था। तो फ्रेंड्स, आपसे इस चैनल पे वीडियो में डालूँगा। और फ्रेंड्स, मैं पिछली वीडियो में इस एम्पलीफायर का मैंने अनबॉक्सिंग किया था। उस वीडियो में मैंने ध्यान से इसका साउंड टेस्ट नहीं दिखा पाया था, इसलिए इस वीडियो में मैं इसका साउंड टेस्ट लेके आया हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखना और हेडफोन लगा लेना इस साउंड टेस्ट के समय। तो फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, अभी तक जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना अच्छे अच्छे कंटेंट पाने के लिए। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड कमेंट करना। तो फ्रेंड्स, आप पीछे इधर देख सकते हो, ये दोनों वायर इस दोनों का है। और ये येलो वायर ये अभी भी मैंने लगाया नहीं, ये येलो वायर यहाँ पर लगाऊंगा नीचे। ये इस दोनों बॉक्स का है। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं इधर पे मैंने येलो वायर को लगा लिया। आप चालू करते हैं इस एम्पलीफायर को, ध्यान से देखो। ये मैंने ऑन किया एम्पलीफायर। ब्लूटूथ मोड में है, पेयर हो गया, मेरे फ़ोन से कनेक्ट हो गया। फ्रेंड्स, मेरे पास एक ही फ़ोन है तो मैं इससे ही वीडियो कर रहा हूँ, नहीं तो दूसरे फ़ोन से दिखा देता मैं आप लोगों को। आप गाना चला देता हूँ। फ्रेंड्स, बेस्ट क्वालिटी साउंड पाने के लिए आप लोग हेडफोन लगा लेना फॉर द बेस्ट एक्सपीरियंस। देखो इसका साउंड कितना लाउड है, मैं बोल रहा हूँ वो भी सुनाई नहीं दे रहा होगा आप लोगों को। आप ट्रेबल खोलते हैं थोड़ा। अब बास को खोलते हैं, बेस को, ये जो बेस है ना इसको खोलते हैं। तो फ्रेंड, ज़रूर बताना ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।
अगर अच्छा लगा तो भी कमेंट करना, अगर नहीं अच्छा लगा तो भी कमेंट करना, और नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करके जाना, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना। और जिन्होंने भी अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो लोग कर देना चैनल को सब्सक्राइब फॉर द बेस्ट वीडियो। ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही।